दोस्तों नमस्कार, मैं आपका अपना नगेंद्र जो है। दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल नगेंद्र अमूल्य। दोस्तों मैं आग्रह करना चाहूँगा, किसी भाई ने अगर मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेके आऊँगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों आपने पैथोलॉजिक टेस्ट कराया और उसमें आया इसोफोलिक एजमा। जी हाँ दोस्तों, इसोफोलिक एजमा में क्या क्या सिम्टम्स आते हैं। दोस्तों व्यक्ति को थकावट होनी चालू हो जाती है, अनीमिया की शिकायत होने लग जाती है, उसको भूख कम हो जाती है और शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस करने लग जाती है। कभी कभार रोगी को सांस लेने में तकलीफ हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, उस व्यक्ति को लगेगा कि सांस लेने में बड़ी मुश्किल हो पा रही है। तो ये सारे सिम्टम इसोफोलिक एजमा के। तो आज चर्चा इसी पर होगी कि मैग्नेट थेरेपी में कौन से पॉइंट्स हैं जिन पर मैग्नेट्स लगाकर ये जो इसोफोलिक एजमा है इसको हम जड़ से खत्म कर पाएंगे। मैंने आपको बताया ना सिम्टम्स क्या क्या है। भूख कम लगेगी, थकावट रहेगी, अनीमिया की शिकायत हो जाएगी और ब्रीथिंग प्रॉब्लम ज़्यादा रहेगी। खैर कोई नहीं, अगर ये आपको प्रॉब्लम आ रही है तो उसका सॉल्यूशन मैग्नेट थेरेपी में बहुत ज़बरदस्त है। वो पॉइंट्स हमारे हाथों में है। मिडल फिंगर में पहला पॉइंट है टॉप ऑफ द फिंगर। इस पॉइंट का नाम है SP1, स्प्लीन 1। दूसरा पॉइंट है दोस्तों फर्स्ट जॉइंट के जस्ट मिडल। इस पॉइंट का नाम है SP5। तीसरा पॉइंट है दोस्तों फर्स्ट जॉइंट सेकंड जॉइंट के जस्ट मिडल में। इस पॉइंट का नाम है P5, पेनकारिया 5। तो दोस्तों ये 3 पॉइंट्स हैं, दोनों हाथों में हैं, SP1, SP5, P5। अब दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए पेपर टेप और ड्यूल मैग्नेट। ये एक तरफ से येलो और एक तरफ से ये दोस्तों वाइट होती है। अब देखना है दोस्तों 3 पॉइंट्स पर कौन कौन से मैग्नेट किस किस हिस्से पे लगे। दोस्तों पहले हम बात करेंगे P5 पे स्किन को जो टच करेगा इसका येलो वाला कलर बाहर से ही हमें व्हाइट दिखेगा। इस तरीके से हम इस पे लगा देंगे। अब बात करेंगे SP5 पे भी स्किन को येलो वाला टच करेगा, बाहर से हमें ये व्हाइट वाला दिखेगा। अब ये जो दोस्तों SP1 है इस पर ट्रीटमेंट चेंज हो जाएगा, हमें पलट जाएगा। इस पर जो स्किन को टच करेगा वो इसका व्हाइट वाला कलर बाहर से हमें येलो दिखेगा। तो इस तरीके से हम इसको लगा देंगे। दोनों हाथों में लगाना है। कई दिनों तक ये ट्रीटमेंट चलेगा, कई घंटों तक चलेगा। कोशिश करें रात को लगा के सोएं। इससे क्या होगा, ये पॉइंट्स जल्दी एक्टिवेट होंगे और इस प्रॉब्लम से आपको निजात मिलेगी। पॉइंट्स दोनों हाथों में हैं, P5, SP5, SP1। तो ये जो आपको तकलीफ आ रही थी, अनीमिया की शिकायत हो रही थी, थकावट रह रही थी बॉडी में, आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम आ रही थी, वो सारी प्रॉब्लम आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। और ये जो आपने पैथोलॉजिक टेस्ट कराया था इसोफिसिया, ये खत्म हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगा दोस्तों आपसे किसी एक नई वीडियो पे, किसी एक नए टॉपिक में। नमस्कार।